देखो, हमारा मंकी बेटा उसका प्यारा दोस्त हनुमान जी की मूर्ति को लेकर जा रहा था और कुछ लोग मिलकर प्यारे दोस्त हनुमान जी की प्यारी मूर्ति को छीन लेते हैं, जिसके बाद हमारा मंकी बेटा जोर जोर से रोने लग जाता है और उसे अचानक एक बड़ा सारा पहाड़ दिखाई देता है। लेकिन अब हमारा मंकी बेटा छेनी हथौड़ा लेकर इस बड़े से पहाड़ से एक बड़ी मूर्ति बनाने के लिए उसे तोड़ने लगता है। हमारा मंकी बेटा लगातार पूरे दिन धूप के अंदर काम करता और जब रात हो जाती तो हमारा मंकी बेटा मूर्ति के ऊपर ही आराम से सो जाता और जब सुबह होती तो वह फिर से उठकर अपने काम में लग जाता। 1 महीना दिन रात एक करने के बाद हमारे मंकी बेटा ने आखिरकार विशालकाय मूर्ति को बना ही दिया। इसके बाद तो सभी गांव वाले अपने अपने फोन में फोटो खींचने लगे और हमारे मंकी बेटा को पैसे भी दिए, और हमारा मंकी बेटा के लिए किसी